नमस्कार दोस्तों, संडे डाई में फिर से हम चले आए हैं। तो आज देखेंगे ये जो नॉर्मल सा कीबोर्ड होता है वो कीबोर्ड आप जब कोई काम नहीं करता है तो आप कैसे रिपेयर कर सकते हैं। कोई भी कीबोर्ड कैसे रिपेयर कर सकते हैं आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो में बने रहिए। यहाँ पे देखिए जो स्क्रू होता है, मैं इस सभी स्क्रू को मैंने निकाल चुका हूँ स्क्रू ड्राइवर की मदद से। तो सभी स्क्रू मैंने निकाल लिया। यहाँ पे देखिए मैं इस ढक्कन को उठा रहा हूँ। यहाँ पे एक कार्बन शीट होता है और यहाँ पे जो कनेक्शन लगा हुआ होता है। आप ध्यान से करना। यहाँ पे देखिए चारों जो वायर है या यहाँ पे एक रेड है, एक वाइट है, एक ग्रीन है और एक ब्लू है। तो यहाँ पे कनेक्ट है, पर यहाँ पे शायद यहाँ पे जो वायर है ये टूटी हुई है। तो हम इसको पहले काटेंगे और फिर इस हिस्से को यहाँ पे जोड़ेंगे और डिसोल्डरिंग करके इसको हम यहाँ से निकालेंगे पहले। तो वीडियो में बने रहिए। तो यहाँ पे पहले मैं ये जो वायर है ये काट लूँगा इसको। यहाँ पे देखिए, ये देखिए मैंने काट लिया यहाँ पे। और इसको छील लेंगे और जो वायर है वो निकाल लेंगे। जो यहाँ पे जो चारों वायर होता है वो निकाल लेंगे हम। सोल्डरिंग आयरन की मदद से आप ये जो सेक्शन है यहाँ पे जोड़ लीजिए। ऐसे करके अपने कीबोर्ड आप सही कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं कोई भी खराब कीबोर्ड को।